कोल्ड ड्रिप सिरप पर शंका थी कि उसकी वजह से बच्चों की मौत हो रही, तो तुरंत ही दवाओं का स्टॉक फ्रीज कर दिया गया था और सैंपल जांच के लिए भेजे गए थे। टेस्ट रिपोर्ट में अवमानक एडल्ट्रेट पाई गई है, जिसमें डाइथिलीन ग्लाइकॉल की मिलावट पाई गई है। दवा जो प्रतिबंधित दवा है उसकी छानबीन की जा रही है और जब्त किया जा रहा है। पहले आए थे दुकान, उस पर कोल्ड ड्रिप सिरप पर शंका थी कि उसकी वजह से बच्चों की मौत हो रही, तो तुरंत ही दवाओं का स्टॉक फ्रीज कर दिया गया था और सैंपल जांच के लिए भेजे गए थे। सैंपल की जो रिपोर्ट आई उसमें दवा अवमानक पाई गई है, तो इसकी वजह से आज उसको कार्रवाई को आगे बढ़ाया गया और सीज किया गया है। अब पिछली बार आप फ्रीज करके गए थे 50 बॉटल्स, उसका क्या? 50 बॉटल फ्रीज करके गए थे। इनने 660 बॉटल मंगाई थी श्रीसन फार्मा चेन्नई से, तो 594 ऑलरेडी भेज चुके थे, जिसकी सूचना छिंदवाड़ा भेजी जा चुकी है और वहाँ कार्रवाई चल रही है। बाकी इनके पास जो 66 का स्टॉक था उसमें से 16 सैंपल जांच के लिए लिए गए थे, बाकी 50 इनके पास था, उसको फ्रीज कर दिया गया था। टेस्ट रिपोर्ट में किस तरह का पाया, अगर बता पाए तो? टेस्ट रिपोर्ट में अवमानक एडल्ट्रेट पाई गई है, जिसमें डाइथिलीन ग्लाइकॉल की मिलावट पाई गई है। अभी हाल ही में छिंदवाड़ा में जो 13 बच्चों की मौत हुई कफ सिरप के माध्यम से जो हुई है, तो छिंदवाड़ा उसमें पता चला कि यहाँ से माल की सप्लाई हुई है, ये डिस्ट्रीब्यूटर हैं यहाँ। तो कलेक्टर महोदय एवं एसडीएम महोदय रांची के निर्देशन में यहाँ आके संबंधित जो गोदाम जहाँ पे सिरप रखी गई थी उसको सीलिंग की कार्रवाई की गई है। यहाँ पर क्या क्या अगर आपने ऑब्जर्व किया हो सीलिंग की कार्रवाई, क्या क्या ऑब्जर्व किया है? अब ड्रग इंस्पेक्टर हैं, उन्होंने जांच की बताया कि इस गोदाम में है दवाई, तो अग्रिम जांच की जाएगी, लेकिन दवाइयों का स्टॉक यहाँ से वहाँ ना हो या अन्य सावधानियों के चलते सीलिंग की कार्रवाई की गई है। कि जो 14 मौतों की हमको रिपोर्ट हुई है, जिनको हमारे यहाँ से स्वच्छंदन राशि स्वीकृत हो चुकी है और उनके अकाउंट्स में भी पैसा पहुँच गया है। 8 बच्चे अभी नागपुर हॉस्पिटल में भर्ती हैं छिंदवाड़ा के, और उनके लिए हम लोग सतत निगरानी के लिए एक टीम भी गठित कर दी गई प्रशासनिक स्तर पे। उसमें डॉक्टर्स हैं और कार्यपालक मजिस्ट्रेट हैं, और जो उनके स्वास्थ्य परीक्षण के लिए सतत रूप से निगरानी रख रहे हैं और उनके जो भी आवश्यकताएं हैं उसकी पूर्ति करेंगे, उनके अभिभावकों के संपर्क में भी रहेंगे। इस मामले में रेड्स भी की जा रही है, जो दवाएं हैं ड्रग कंट्रोलर के द्वारा एक टीम गठित कर दी गई है और छिंदवाड़ा के मेडिकल स्टोर्स की और इसके आसपास के डिस्ट्रिक्ट की भी उस दवा जो प्रतिबंधित दवा है उसकी छानबीन की जा रही है और जब्त किया जा रहा है। इसमें जो एक एफआईआर हुआ है उसके तहत गिरफ्तारी अभी हुई, और कुछ हो सकता है? हाँ, वो हो सकता है, पुलिस इसके लिए इन्वेस्टिगेशन कर रही है। सर, एक एसआईटी भी गठित की गई है सर? हाँ, वो आप एसपी साहब से संपर्क कर सकते हैं। एसआईटी गठित की है और वो तमिलनाडु भी जा रही है जांच करने। मुझे एक चीज़ और पूछनी थी, ये जो नागपुर में जो बच्चों पर इलाज चल रहा है, उनके परिजनों का ऐसा कहना है कि कोई प्रशासन के तौर से कोई संपर्क नहीं है, कोई सहायता नहीं, हमारे द्वारा पूरी सहायता दी जाएगी सरकार के द्वारा, और हमारी टीम ऑलरेडी 2 डिप्टी कलेक्टर्स, 1 डॉक्टर्स वहाँ अवेलेबल हैं, पहुँच चुके हैं, और इसके अलावा 3 और हमने दल बना दिए हैं, वो अलग अलग हॉस्पिटल के लिए अलग अलग करती है। सर, आज जो बच्ची की डेड बॉडी निकाली गई है फिर से पीएम के लिए, क्या है सर उसका पीछे का रीजन क्या है? नहीं, उनके अभिभावक ने मांग की थी, इसलिए हो रहा है। Subscribe to One India and never miss an update. Download the One India app now.